ये दोस्तों 2 नंबर मशीन भी आ गया है और मट्टी को साफ़ कर रहा है। बालू देख सकते हैं किस तरह से। आप देखिए इधर हम अपना इधर साफ़ किए हैं जो कि बिल्कुल लेवल में है। और अभी 2 नंबर मशीन आया है जो कि एक मशीन अपलोडिंग करेगा, एक मशीन बालू शिफ्ट करेगा, मतलब मिट्टी को छीलेगा, क्योंकि बहुत ज़रूरी है। वहाँ पे बहुत धारा काट रहा है और जितना जल्दी हम लोग हो सके उसको बंद करें, पानी को पूरी तरह से बंद कर दें ताकि हम लोग का जो है रास्ता चालू है। देखते हैं कब तक होता है। बाकी साफ़ सफाई हो रहा है इधर।